इन पंचों की आवाज बहुत ही खतरनाक है। सबसे पहले शोबिल जब भी अपना मुंह खोलते हैं तो लगता है कि कोई गोलियां बरसा रहा है। नेक्स्ट लाफिंग कुकाबुरा। इसकी आवाज तो ऐसी है मानो कोई चुड़ैल हंस रही है। फाइनली नून। इसकी आवाज अगर कोई अकेला जंगल में रात को सुन ले तो उसका पीछा भी निकल जाएगा।